अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, ट्रैक्टर आ गया बड़ा ठीक जहा 2018 मॉडल 85 जे। ट्रैक्टर चेक कर लो, सारा जैनवन, कोई रंगिया रुंगिया नहीं है। आप दे आप से सारा ट्रैक्टर टायर है ना पिछले तकरीबन को 13 का है। छत लगी जे, ये मारा साफ सुथरा है, टुट भज को नहीं है। अगले बूथे तक ट्रैक्टर साफ है। मॉडल 18 जरूर है, पर ट्रैक्टर रेट च मुनासिब है। ट्रैक्टर वैसे भी चंगा है, रंगिया रुंगिया भी को नहीं, अपने ढंग दे विच सारा। ट्रैक्टर की चेसी चेक करो।